Assalamu alaikum and very good morning, ladies and gentlemen, from the गोरी कोट गिलगित बल्तिस्तान। क्या खूबसूरत जगह। और ये गोरी कोट जहाँ मेजर हारिस साहब के मेहमान थे 3 दिन के लिए। मैं और हाशिम हम दोनों ने ये टूर किया था, बहुत ही अमेजिंग एंड फैंटाबुलस टूर। सो ये सुबह का वो खूबसूरत नज़ारा है जिसको मैंने कैप्चर किया, और ये मेरी कैमरे की आंख से आप देख ही रहे होंगे। ख़ज़ां का मौसम था और अभी ये मेरा कैमरा कैप्चर करेगा इस पीक को, जो कि स्नो कवर्ड पीक है। और इसके साथ साथ अभी हम आपको बहुत ही अमेजिंग किस्म की चीज़ें दिखाने वाले हैं। सो स्टे ट्यून्ड विद अस और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इस चैनल को। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अरे वाह, क्या बात है। ब्यूटीफुल स्नो पीक्स। Amazing guys, amazing. Look at the beautiful view of Burzil Pass. Wow. सिर्फ रोड और रोड के दाएं बाएं बर्फा ही बर्फा। क्लास। ये देखें जी, दिलावर सेठ हमारा नाश्ता लेके जा रहा है। क्या बात है भाई शहजादे। आज का जो प्लान है हमारा वो है त्रिशिंग, साथ उसके रट्टू स्कूल और उसके साथ रूपल वैली की तरफ जाने का। ठीक है जी। सो आज की राइड की एक ख़ास बात ये है कि आज हम अपना बाइक भी साथ लेके जाएंगे और साथ हमारा एक गाड़ी देगी। तो ये है जी अब तक की अपडेट गोरी कोट से। ओ जी देखें क्या खूबसूरत व्यू है जी नागा पर्वत त्रिशिंग की तरफ से। अभी त्रिशिंग थोड़ा सा रह गया आगे वहाँ पर सामने। और लुक एट द ब्यूटीफुल व्यू ऑफ नागा पर्वत। वाह अमेजिंग। और ये जनाब हारिस साहब आ रहे हैं। हाँ जी, ब्रेक कसवा ली? हाँ, कुछ करा लिया। चलो दैट्स ग्रेट जी। लो जी देखें ज़रा कितना आज क्लियर व्यू है नागा पर्वत का है। Usually you can't see Naga Parbat. हाँ नज़र नहीं आती। Especially in these days. ओ यस, इवन आपके समर में भी ये बड़ा वो कैसे क्या कहते हैं, ज़रा थोड़ा सा शाय पहाड़ है। शाही पहाड़ है। हाँ वाह यार वाह। ये जी त्रिशिंग और ये सामने आपको नागा पर्वत का पूरा सिलसिला नज़र आ रहा है, वो उसकी पीक है। और बहुत ही क्लियर वेदर होने की वजह से बिल्कुल साफ सुथरा नज़र आ रहा है आपको सारा कुछ। वहाँ से देखा आपकी टोपी दिल पे रखी है, मुझे भी पता लग गया।